पौधा है। राम राम भाइयों, राम राम। आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि इस गेंदे के पौधे के बारे में। ये बहुत ही गुणकारी पौधा है और बहुत ही कमाल की चीज़ है ये। इसका पत्ता अगर आपका कान दर्द करता हो तो ऐसे पत्ते को लीजिए, तोड़ लीजिए। पीला गेंदा होना चाहिए, पीला ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ऐसे मीच कर कान दर्द करता हो तो 2 बूंद डाल दीजिए, सुबह दोपहर शाम। 2 दिन ऐसा करने से आपका कान का दर्द ख़त्म हो जाएगा और उसमें कीड़े होंगे तो मर जाएंगे। और अगर फुंसी होगी तो फूट जाएगी, फूट कर बह जाएगी। और अगर आपका कान सनसनाता होगा तो भी बहुत फ़ायदा करेगा ये, वो भी ठीक हो जाएगा। और इसके बाद जो है कान दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। और इसका पत्ता कई जगह लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको खांसी आ रही है और नहीं ठीक हो रही है तो देखिए, तुलसी का पौधा है। 5-7 पत्ते इसके ले लो और इसके पत्ते सुखा लो। सुखाने के बाद इतना पत्ता समझकर जैसे सूख जाने पर थोड़ा सा इसको डाल दीजिए। इसके पत्ते का सूखा हुआ चूर्ण बना लीजिए सुखाकर, और 5-7 तुलसी के पत्ते ले लीजिए और 1-2 चम्मच चीनी, अपना जितना मीठा चाहते हो पीना, चीनी, और 4-5 दाने काली मिर्च डाल दीजिए और थोड़ी सी अदरक डाल दीजिए। तो ये दमा और खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाएगा। इतना याद रहे कि सूख जाने के बाद इतना ही डालना है। पौधा है। राम राम भाइयों, राम राम। आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि इस गेंदे के पौधे के बारे में। ये बहुत ही गुणकारी पौधा है और बहुत ही कमाल की चीज़ है ये। इसका पत्ता अगर आपका कान दर्द करता हो तो ऐसे पत्ते को लीजिए, तोड़ लीजिए। पीला गेंदा होना चाहिए, पीला ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ऐसे मीच कर कान दर्द करता हो तो 2 बूंद डाल दीजिए, सुबह दोपहर शाम। 2 दिन ऐसा करने से आपका कान का दर्द ख़त्म हो जाएगा और उसमें कीड़े होंगे तो मर जाएंगे। और अगर फुंसी होगी तो फूट जाएगी, फूट कर बह जाएगी। और अगर आपका कान सनसनाता होगा तो भी बहुत फ़ायदा करेगा ये, वो भी ठीक हो जाएगा। और इसके बाद जो है कान दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। और इसका पत्ता कई जगह लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको खांसी आ रही है और नहीं ठीक हो रही है तो देखिए, तुलसी का पौधा है। 5-7 पत्ते इसके ले लो और इसके पत्ते सुखा लो। सुखाने के बाद इतना पत्ता समझकर जैसे सूख जाने पर थोड़ा सा इसको डाल दीजिए। इसके पत्ते का सूखा हुआ चूर्ण बना लीजिए सुखाकर, और 5-7 तुलसी के पत्ते ले लीजिए और 1-2 चम्मच चीनी, अपना जितना मीठा चाहते हो पीना, चीनी, और 4-5 दाने काली मिर्च डाल दीजिए और थोड़ी सी अदरक डाल दीजिए। तो ये दमा और खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाएगा। इतना याद रहे कि सूख जाने के बाद इतना ही डालना है। पौधा है। राम राम भाइयों, राम राम। आज हम आप लोगों को बताने जा रहे हैं कि इस गेंदे के पौधे के बारे में। ये बहुत ही गुणकारी पौधा है और बहुत ही कमाल की चीज़ है ये। इसका पत्ता अगर आपका कान दर्द करता हो तो ऐसे पत्ते को लीजिए, तोड़ लीजिए। पीला गेंदा होना चाहिए, पीला ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ऐसे मीच कर कान दर्द करता हो तो 2 बूंद डाल दीजिए, सुबह दोपहर शाम। 2 दिन ऐसा करने से आपका कान का दर्द ख़त्म हो जाएगा और उसमें कीड़े होंगे तो मर जाएंगे। और अगर फुंसी होगी तो फूट जाएगी, फूट कर बह जाएगी। और अगर आपका कान सनसनाता होगा तो भी बहुत फ़ायदा करेगा ये, वो भी ठीक हो जाएगा। और इसके बाद जो है कान दर्द के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है ये। और इसका पत्ता कई जगह लोग इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको खांसी आ रही है और नहीं ठीक हो रही है
तो देखिए तुलसी का पौधा है, 5-7 पत्ते इसके ले लो और इसके पत्ते सुखा लो। सुखाने के बाद इतना पत्ता समझ कर जैसे सूख जाने पर थोड़ा सा इसको डाल दीजिए, इसके पत्ते का सूखा हुआ चूर्ण बना लीजिए सुखाकर, और 5-7 तुलसी के पत्ते ले लीजिए और 1-2 चम्मच चीनी, अपना जितना मीठा चाहते हो पीना, चीनी, और 4-5 दाने काली मिर्च डाल दीजिए और थोड़ी सी अदरक डाल दीजिए। तो ये दमा और खांसी के लिए बहुत फ़ायदेमंद हो जाएगा। इतना याद रहे कि सूख जाने के बाद इतना ही डालना है।